दोस्तों, गुड मॉर्निंग आप सबों को। अभी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ टीवीएस वर्कशॉप नीचे, और राधिका बालाजी टीवीएस। तो आप सब सोच रहे होंगे कि मैं सुबह सुबह यहाँ क्यों आ गया हूँ, क्या कर रहा हूँ यहाँ पर। तो आप सबों को मैं बता देना चाहूँगा कि मैं यहाँ आने का मेरा एक ही मकसद है कि बाइक का सर्विसिंग कराना। सर्विसिंग कहाँ करता है, इधर करता है, वो चीज़ इधर है, और नीचे यहाँ से ऐसे घुसना पड़ता है। ये भैया का बाइक है, गाड़ी उधर खड़ा है। फाइनली गाड़ी हमारा सर्विसिंग हो गया और सफाई हो गया। सर्विसिंग के बाद का लुक ये इस तरह है, ऐसे मस्त साफ नज़र आ रहा है। पूरा कचरा हो गया था गाड़ी। अब आगे से ऐसे लुक में है, गाड़ी रेडी हो गया। अब हम लोग स्टार्ट करके घर की ओर प्रस्थान करते हैं। ठीक है गाइस, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह।